हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम जानेंगे चेस्टोन डी सिरप के बारे में। चेस्टोन डी सिरप में दो दवाइयों का कॉम्बिनेशन है जो ड्राई कफ को ठीक करने में हेल्प करती हैं। ये सिरप ड्राई कफ के साथ साथ गले में खराश, नाक के बहने की समस्या से भी रिलीफ दिलाने का काम करता है। इस सिरप में डेक्स्ट्रोमेथार्फन 10 मिलीग्राम तथा क्लोरफेनायरमाइन 4 मिलीग्राम की कंपोजिशन रहती है। दोस्तों, इस सिरप को हमेशा गर्म पानी के साथ यूज़ करें। इससे ये सिरप 100% वर्क करता है। इस सिरप को एक अडल्ट 10 ml दिन में 2 टाइम ले सकता है। धन्यवाद।